जिन लोगों को खराटे आते हैं उनके लिए ये वाली वर्जिश बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। आपने अपने गर्दन के जो नीचे वाले पट्टे हैं, इसको ओरोफ्रेंजियल मसल्स कहते हैं, इनको अगर आप मजबूत कर लेंगे तो आपको रात में खराटे नहीं आएंगे, खुद की नींद भी डिस्टर्ब नहीं होगी, साथ वाले की नींद भी डिस्टर्ब नहीं होगी। तरीकाकार ये है कि आपने अपनी जुबान से जुबान को अपने तालू के साथ, जिसको आप दांतों के पीछे वाले पैलेट के साथ लगाना है और इस तरह की आवाज क्रिएट करनी है। दिन में 4 से 5 दफा एक टाइम में आपने 1 मिनट के लिए करने हैं। पूरे दिन में 4 से 5 मिनट अगर आप ये वर्जिश करेंगे, आप देखेंगे कि आपकी वाले मसल्स में भी टाइटनेस आ जाएगी और आपको खराटे भी नहीं आएगी। अस्सलाम वालेकुम।